जब हमको जुखाम होता है तो जुखाम को क्या करते हैं, जाके दवा ले लेते हैं। आपको जुखाम में दवा नहीं लेना है। इसलिए नहीं लेना है कि आप जुखाम की दवा जब लेते हैं तो आपका जुखाम सही नहीं होता है और ये जो कफ है, कफ और जम जाता है और कफ जम जाने के कारण हमको खांसी होने लगती है और हम खांसते रहते हैं। ठीक है, इतना भी नहीं, जाके सिरप भी ले लेते हैं और सिरप से भी हमारी खांसी क्या होती है, नहीं जाती है। तो हम आपको बता रहे हैं कि नेचुरल दवा है। तुलसी का पत्ता ले लीजिए और काढ़ा बनाइए और इसे पीजिए और 7 दिनों तक आपकी खांसी जुखाम जो है एकदम ठीक हो जाएगा। और ये एक नेचुरल दवा है और इसका इस्तेमाल कीजिए, स्वस्थ रहिए। वीडियो अच्छा लगी तो लाइक कीजिए, नहीं अच्छा लगी तो डिसलाइक कीजिए और अच्छी अच्छी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।